नमस्कार दोस्तों, कपिल एग्रीकल्चर वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आप सभी किसान भाइयों का। दोस्तों देखो, जॉन डियर की आज हाइड्रोलिक सेंसिंग चेक करो। मेरे किसान मित्र कुछ कहते हैं कि जॉन डियर हाइड्रोलिक सेंसिंग कम करता है, पर ये सब सेटिंग का खेल है। आप भली बात ही देख सकते हैं, सब सेटिंग का खेल है और कुछ नहीं है। हर कंपनी में सेट किया जा सकता है, कोई कंपनी का सेट जिसकी सेटिंग ना होती हो। बस थोड़ा सा दिमाग लगाओ और सेटिंग करो, किसी भी तरह लगाओ। और देखो कल्टीवेटर भी कितनी गहराई पर लगाया हुआ है, ये देखिए। थोड़ा सेटिंग का खेल है।